एक बार जब वेल बुरी तरीके से बर्फ के बीच में फंसी होती है, तभी वहाँ रेस्क्यू टीम वाले वेल मछली को बचाने के लिए पहुँच जाते हैं। रेस्क्यू टीम वाले उसे बचाने की बहुत कोशिशें करते हैं, लेकिन उनकी सभी कोशिशें बेकार दिखाई पड़ती है। लेकिन फिर भी रेस्क्यू टीम वाले हार नहीं मानते हैं और अंत में वह उसे खुले समुद्र में पहुँचाने में कामयाब हो जाते हैं। इस दूसरी घटना में एक शार्क मछली के शरीर पर मछली पकड़ने वाला कांटा फंसा होता है। एक भला आदमी वहाँ आकर उसकी मदद करता है, लेकिन हैरानी तो तब देखने को मिलती है जब शार्क उस पर बिल्कुल भी अटैक नहीं करती है, क्योंकि ये तो आप जानते ही हैं कि शार्क कितनी खतरनाक होती है। हो सकता है शार्क को भी पता हो कि वह उसकी मदद करने आया है। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।